पुराना घंटा है। ये आपके चित्र को एकाग्र कैसे किया जाता है, वो सोल के अंदर कैसे उतरा जाता है, ये आपको ये बताता है। अब जैसे आप पास में खड़े होइए, ये देखिए मैंने इसको बजाया, जैसे इसका नाद होगा तुरंत आपकी नेगेटिव ऊर्जा भाग जाएगी और सकारात्मक ऊर्जा आपकी तरफ दौड़ती है। नंबर 1, आज जो कोई बच्चा है, लड़कियां हैं, आदमी औरतें आते हैं, उनको कहते हैं इसके नीचे खड़े हुए, ये पूरा खत्म नहीं होता, उससे पहले वो हट जाते हैं। प्राचीन काल में जो हमारे लोग थे वो घंटा बनवाने जाते थे घंटा साज के पास में और कहते थे सर हमको 2 मिनट का नाद चाहिए, 3 मिनट का नाद चाहिए। तो जब वो बजाता था तो वो कहता था सर इसमें तो 2 मिनट 56 सेकंड का ही नाद हुआ। तो कहता था एक धागा पकड़ ले और देख ले, अभी तक ये चल रहा है। मतलब उनको क्या विज्ञान होता होगा कि कितना किलो इसमें पीतल लगेगा, ये लगेगा, ये लगेगा, और इसका जो नाद बजेगा वो बराबर 3 मिनट तक बजेगा। तो कितनी जबरदस्त विद्या रही होगी उन लोगों के पास में। लेकिन हम इन सब चीजों से अनिभिज्ञ हैं।